हेलो गाइड्स, हमारे उस्मानुल अहमद खान आज CD Deluxe BS6 का इंजन फिट कर रहे हैं। तब ये न्यूट्रल स्विच की पट्टी भी फिट कर रहे हैं। काफ़ी अच्छी तरह से सेटिंग कर रहे हैं गेयर फॉर्क। काफ़ी बड़ी मकसद के बाद सेटिंग करते हुए अब ये गियर फिटिंग कर रहे हैं और अब ये गियर फिट हो चुका है। काफ़ी मकसद के बाद अब फिट हो रहा है। और ये देख सकते हो आप किस तरह से बिठा रहे हैं। काफ़ी अच्छी तरह से ये इंजन फिट हो रहा है CD Deluxe BS6 का। और ये देख सकते हो बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं हमारे। बहुत ही ज़बरदस्त काम।